Hello kids, how are you? Renu again here with new topic and with new subject, new session in my online class. Come and join with me and enjoy the next topic. Today I am here with 6th class SST history topic. It is related to from hunters to farmers. Okay, chapter 2. And page number 17 and 18 we will discuss here. Okay, as you know, in this corona period you all are here at your home and be safe. Okay, but first we will discuss about history. What is history? Let I introduce you little bit about history. What is history and how can we introduce it? History means pre-knowledge about any thing. According to archaeologist, they discovered lot of observation. According to their observation, we will discuss about prehistoric things, and due to those things we will discuss about this topic from hunters to farmers. Okay, hum aapko batayenge ki early man kahan se shuru hua, kahan pahuncha aur kahan हम आज उस स्टेज को लेकर फॉलो कर रहे हैं और कैसे फॉलो कर रहे हैं. ओके, सो फर्स्ट द नेम ऑफ द टॉपिक इज नियोलिथिक एज एंड द चीफ फीचर्स ऑफ नियोलिथिक एज. वी विल डिस्कस अबाउट ओनली टू टॉपिक्स इन दिस चैप्टर इन दिस सेशन. ओके, सो व्हाट डू यू मीन बाय नियोलिथिक एज? फर्स्ट आई विल इंट्रोड्यूस यू अबाउट द इम्पोर्टेंट कीवर्ड्स. Some important keywords are there: domestication, food producer. Domestication means rearing of food animals for food, for supply, for milk products, each and everything. Rearing, start, पालना करना, उन्हें सुरक्षित रखना, पालतू बनाकर अपने पास रखना. And a stage when man started grow crops. कौन सी is when man started crops. Earlier man eat only hunting flesh, only dead animals etc. After then they started these things, they started to grow crops. But first we will discuss about what is Neolithic. What do you understand by Neolithic? Can you say or can you guess? No. Okay, listen carefully. Early man started to hunting for fulfill his need, but after then he required lot. He could not fulfill his needs only by depending on herding. Okay, केवल शिकार करके पेट भरना कोई इलाज नहीं था. उसे अपनी प्रोटेक्शन भी चाहिए, उसे एनिमल्स से पूरा प्रोटेक्ट चाहिए. कौन से एनिमल? वाइल्ड एनिमल्स, है ना. देयर वर लॉट ऑफ वाइल्ड एनिमल्स. ड्यू टू दैट दे हैव टू गेट ग्रेट सिक्योरिटी. सो फॉर दैट सिक्योरिटी व्हाट डिड दे डू? दे ट्राइड टू मेक टूल्स, है ना. सो फर्स्ट आई एम गोइंग टू इंट्रोड्यूस यू नियोलिथिक एज. द नियोलिथिक वर्ड इज रिलेटेड टू न्यू मीन्स न्यू and neo means new and lithic means stone. Neo means new, new means naya. किसी भी चीज को नया करके सामने लाना. और lithic means stone, means to say in this time period they had started stone age and they started used stone. Okay, used stone in a different way, by making tool, by rubbing the stone, making fire. पत्थर से पत्थर को टकरा करके first जो fire का invention किया गया था. Okay, so देखा कितनी surprising बात है ये, कितना amazing task है ये. कैसे stone से कोई कैसे fire burn कर सकता है? किया था, early man ने किया था, जिसे आज तक हम use कर रहे हैं. We are using just now. Okay, we will discuss continuum simultaneously one by one. Okay, also called new stone age. This age is also known as new stone age. Earlier men only used
हंटिंग बाय थ्रोइंग स्टोन टू एनिमल्स, है ना, पत्थर मारकर और किसी भी एनिमल को गिरा देना और फिर उसे खाना इन ए रॉ कंडीशन, डे एट इन ए रॉ कंडीशन, कच्चा खाते थे उसे क्योंकि तब तक उन्हें फायर का इन्वेंशन नहीं पता था. ओके, सो न्यू मीन्स न्यू, लिथिक मीन्स स्टोन एंड ऑल्सो कॉल्ड न्यू स्टोन एज. एंड दे ऑल्सो यूज पॉलिश्ड टूल्स. पॉलिश्ड मीन्स पूरी तरह से चमकाकर, चमका के, कोई उनके पास पॉलिश नहीं होती थी. दे डिड नॉट यूज पॉलिश, मीन्स टू से वन टूल इज देयर, दे ऑलवेज रब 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 बाय द स्टोन, हार्ड स्टोन, एंड इन दिस वे दे मेक इट पॉइंटेड, दे मेड इट शार्प. ब्लंट होते थे पत्थर, उसे वो बिल्कुल शार्प करते थे और हंटिंग करने के काम भी लेते थे. हंटिंग करी ना, किसी भी एनिमल को थ्रू किया, उसको हंट भी किया और खुद को प्रोटेक्ट भी किया. देन दिस वॉज द वे टू पॉलिश द स्टोन. ओके, टूल्स एंड ओल्ड स्टोन वॉज यूज इन दिस स्टेज. ऑल्सो ओल्ड स्टोन वॉज यूज इन दिस स्टेज. पॉलिश्ड स्टोन बहुत बाद में आए थे. एंड एग्रीकल्चर एंड डोमेस्टिकेशन वॉज द मेन फीचर ऑफ दिस टाइम पीरियड. वट वॉज द मेन फीचर? डोमेस्टिकेशन. वुड यू अंडरस्टैंड बाई दिस वर्ड डोमेस्टिकेशन एंड एग्रीकल्चर? एग्री मीन्स टू ग्रो द क्रॉप्स एंड डोमेस्टिक मीन्स टू कल्टिवेट द एनिमल्स और टू हर्ड द एनिमल्स. हर्डिंग, हैव यू हर्ड दिस वर्ड हर्डिंग? हर्डिंग मीन्स हर्ड करना. हर्डर होते हैं ना, जो काओ, शीप, बुफेलो एक्सेट्रा को हर्डिंग के लिए लेके जाते हैं सुबह से शाम तक. मॉर्निंग टू इवनिंग दे गो टू डिफरेंट प्लेसेस, फार प्लेसेस फॉर देयर हर्डिंग. उनकी पूरी केयर करते हैं, उन्हें प्रॉपर खिलाकर शाम को अपने घर पे वापस छोड़ के जाते हैं. दैट इज नोन एज हर्डिंग. एंड हर्डर्स डू दिस वर्क एंड एग्रीकल्चर टू ग्रो क्रॉप्स. Early man did not know how to grow crops. Is it possible for them? There were no seeds, there were no fertilization, there was nothing, no soil, nothing else. They did not know any kind of way how to grow the crops. तो फिर बताइए, मैंने कहा है कि वो agriculture करते थे, कैसे करेंगे जब उन्हें कुछ पता ही नहीं था तो? Can you say? I will give the reply. But let me know. Time period was 8000 BC to 4000 BC. Their time period was 8000 before Christ to 4000 BC. What is the full form of BC? Before Christ. Okay? This is denoted BC. So, agriculture. When they saw in garden, in park, in grounds, some seeds grow and fall on the earth. They saw, then again one new tree produced there. What is this? Again one seed grow, fall down on the earth, in ground, in soil, then again one crop or one kind of tree, or we can say any kind of agricultural product produced from there. Then they think that something special in this process, what should we do? Then they decided to do agriculture. कैसे किया होगा उन्होंने? जब उन्होंने देखा कि इस तरह बीज गिरता है और फिर से नया पौधा, नया प्लांट कल्टिवेट हो रहा है, तो क्यों ना हम भी ये प्रोसेस को करें. उन्होंने उन सीड्स को कलेक्ट करना शुरू कर दिया. दे स्टार्टेड टू कलेक्ट द सीड्स एंड आफ्टर देन दे प्रोड्यूस लॉट एंड मोर एंड मोर. नाउ वट, अब क्या करेंगे उसका वो? ऑब्वियसली दे ट्राई टू ईट देम इन अ रॉ कंडीशन. बट इज इट पॉसिबल? नो, इट इज नॉट पॉसिबल टू ईट इन ए रॉ कंडीशन. एग्रीकल्चर क्रॉप्स टोटली डिपेंड ऑन ए कुकिंग स्टेज. So now they think about the, what should we do about the cooking style? अब हमें कुछ
पकाने के लिए भी सीखना होगा। सो हमारी जो स्टोरी है वो कहाँ से शुरू होती है? हंटर्स से। कहाँ पे पहुँच गई? फार्मर्स पे। हंटर्स स्टार्टेड हंटिंग एंड आफ्टर देन दे स्टार्टेड कल्टिवेटिंग द क्रॉप्स। एग्रीकल्चर दे डू डिफरेंट टाइप्स ऑफ दे मेड डिफरेंट टाइप ऑफ टूल्स एक्सेट्रा। ओके, फॉर दिस कहते हैं ना इन्वेंशन, जैसे जैसे होती है वैसे वैसे चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, हम उसे इन्वेंट करते जाते हैं, है ना। आवश्यकता आविष्कार की जननी है। अब उनको जैसे जैसे लगा वो अपनी चीज़ों को खुद ही बनाते चले गए। कोई हेल्पर, कोई फैक्ट्रीज, नथिंग वॉज देयर टू हेल्प देम। सो नाउ व्हाट हैपन, टेम्ड एनिमल दे स्टार्ट डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स। इफ वी डिस्कस अबाउट एनिमल देन वी विल टॉक अबाउट डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल। फर्स्ट दे टेम एनिमल्स, वाइल्ड एनिमल्स, पीपल प्रेफर जेंटल एनिमल, मीन्स टू से दे स्टार्टेड द टेमिंग एनिमल्स। वट काइंड ऑफ एनिमल? टेम्ड एनिमल्स, वाइल्ड एनसेस्टर डॉग। फर्स्ट एनिमल वॉज डॉग। कैन यू गिव द आंसर और कैन यू थिंक सो दैट वाई दे स्टार्टेड डॉग? उन्होंने डॉग क्यों चूज किया? इतने सारे एनिमल थे, कितना अच्छा है, लोयन किंग ऑफ फॉरेस्ट, उसको क्यों नहीं चुना? वाई? कैन यू थिंक? बिकॉज डॉग वॉज अ लिटिल बिट फेथफुल और वी कैन से नॉट अ हार्मफुल एनिमल, है ना, रादर देन लॉयन। लॉयन इज अ वाइल्ड एनिमल, सो इट इज नॉट पॉसिबल टू टेम, टू रियर, टू डोमेस्टिकेट एट होम। ओके, सो सबसे पहले उन्होंने डॉग को चुना, उसे वाइल्ड एनसेस्टर कौन है हमारे? डॉग। व्हेन ही सॉ, क्या देखा उसका? वे ऑफ स्टाइल, वे ऑफ मूविंग, वे ऑफ कंडक्टिंग, लीडिंग, कि जब गार्ड हम चल रहे हैं वो हमारे साथ साथ चल रहा है, जब हम कोई चीज़ लेकर खड़े होते हैं वो हमारे साथ खड़ा हो जाता है। तो ये चीज़ें शो कर रही थी, ही हैड रिगार्ड विद हिज ओनर, है ना, कि थोड़ा बहुत वो उसको अंडरस्टैंड कर रहा है, समझ रहा है। तो उन्होंने क्या स्टार्ट किया? डॉग को फर्स्ट अपना डोमेस्टिक एनिमल बनाया। एंड ऑल्सो दे प्रेफर सम जेंटल एनिमल। जेंटल क्यों चूज़ किए? कैन यू गिव द आंसर? डू यू थिंक सो? दे प्रेफर पीपल लाइक जेंटल एनिमल्स। पीपल प्रेफर जेंटल एनिमल्स। जेंटल मीन्स सॉफ्ट बाई नेचर, ड्यू टू सेम प्रोटेक्शन सिस्टम। दे वॉन्टेड टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ। इफ दे प्रोवाइड वुल्फ, लॉयन, दे ऑल आर हार्मफुल, है ना, सो नॉट पॉसिबल टू मेक देम डोमेस्टिक। शीप, गोट, कैमल, पिग एक्सेट्रा वर द मेन रियरिंग एनिमल्स, मेन डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स, एंड दे मेक देम डिजीज फ्री। कैसे एनिमल्स को चुना गया? जो डिजीज फ्री थे, सो दैट कोई भी प्रॉब्लम अकर ना हो इन फ्यूचर। नो प्रॉब्लम वर अकर विद द इल एनिमल। एंड जेंटल फॉर ब्रीडिंग, दे गिव अ स्पेशल ब्रीड केयर फॉर दीज एनिमल्स, सो दैट दे प्रोवाइड देम मिल्क, फूड प्रोडक्ट, यू नो ना। कैन यू गिव द नेम्स? आई विल प्रोवाइड यू माई वर्कशीट विद लॉट ऑफ एक्सरसाइज और लॉट ऑफ लिटिल बिट क्वेश्चंस दैट वॉट दे प्रोवाइड टू अस। कैमल, गोट, शीप, पिग, दीज वर द एनिमल्स रेयर एंड डोमेस्टिकेटेड बाई देम, एंड दे प्रोवाइड अस लेदर लाइक मिल्क एंड ईटिंग मटीरियल्स एक्सेट्रा। ओके, सो दे ब्रीड देम फॉर देम। किस लिए? ह्यूमन बींग ने क्यों प्रोटेक्ट किया था इन जेंटल एनिमल्स को? सो दैट दे कैन मेक देम यूजफुल फॉर देम, खुद के लिए यूजफुल बनाने के लिए, कि ये हमें यूजफुल बने और हमारे ही काम आए। सो अर्ली मैन डिसाइडेड टू हंटिंग द एनिमल्स, और अर्ली मैन डिसाइडेड टू कलेक्टिंग दीज काइंड ऑफ एनिमल्स,
so that they can provide protection on self by the wild animals as well as for the tools etc. They wanted to make different bones use aayengi na in animals ki aage further after the quince. So in this stage main Neolithic tools were made: mortars, pestles, bone tails, bone tools, old tools. These were the main tools of this period. And what were the main features of this period? Huts are found in Bujam, Kashmir. Small huts and pit houses found in shelter in cold areas. Pit houses, downfall, under the earth. These were situated in down, under the earth. पिट हाउसेज ओके शेल्टर इन कोल्ड सर्दी में सुरक्षा पाने के लिए एंड कुकिंग हर्थ बोथ इनसाइड एंड आउटसाइड एट द ग्राउंड सरफेस फॉर मेकिंग फूड. कोई कितनी देर तक रॉ मटेरियल खाएगा? आफ्टर ऑल दे वॉन्टेड टू कुक द फूड सो दे स्टार्टेड कुकिंग हर्थ फॉर मेकिंग बोथ इनसाइड द होम एंड आउटसाइड ऑल्सो. अर्थन पोट्स, they made some earthen pots. It was made by clay, mitti. आप भी खेलते होंगे clay से. तो nowadays it is so popular at home for the kids to make different kind of pots, different kind of tools and toys etc. है ना? So earthen pots were made. They were fully decorated with architect. Different, they were decorated and they store things in that. हमने क्या store करना था? हमने rice, wheat, maize, barley बहुत सारा grow किया है. जो हमारा agriculture में grow किया था वो सारा का सारा material हमारा कहाँ store करेंगे हम? Here, in earthen pots, okay? And to store the food, weaving clothes, cotton was discovered. Now weaving cloth was also and cotton cloth we will discuss in this my next topic. Okay, now I will go through the chief features of Neolithic age. Come on the page number 18. Your first topic is chief features of Neolithic age. So related to first main topic, domestication of animals and plants. I already explained you implementation of farming. I explained you how they implement farming in a different way. They, when any seed grow, it fall on earth and they pick the same process for the next cultivation. And in this way they stored grain, rice, wheat, barley etc. And they produce made lot of store of these kind of grains. And baking of clay. What is the main features for baking clay? How it is possible? When some material made by clay, इस clay को पानी के साथ mix करके डॉब बनाकर जब उसे कोई भी shape में देकर वो पकने के लिए रख देते थे आग में, okay? Then it gave a actual shape. जैसी shape में वो होता था वैसी की वैसी शेप में ही वो बेक हो जाती थी. दे प्रोड्यूस वट? कैन यू गिव द आंसर? क्या बनाया होगा उन्होंने? ब्रिक्स. दे मेड ब्रिक्स इन दिस वे. ब्रिक्स फॉर मेकिंग द वॉल एट होम. क्लियर? बेकिंग ऑफ क्ले, स्टोर्ड द क्ले एंड दे पिक दिस clay in a shape, okay, in a formation, in a, and then they baked it on hot. After then it take a shape that is known as bricks, ईंटें जिसे बोलते हैं. और आप उससे क्या बनाते हैं? अपना घर, अपनी walls. हमारा घर bricks से बनता है. Then it made, यहाँ पर आकर उन्होंने bricks को use करना शुरू कर दिया था. Now the next topic is discovery of wheel. So I will tell you
So in this continuity, I'm telling you about same thing. I told you chief feature of neolithic is first, second, third. I explained. Now I am going to explain fourth one. First, some of the baking of clay. Have you cleared this? Okay. बेक करके किसी भी क्ले को बनाकर शेप देकर उसे अंदर रख के पका करके अच्छे से हॉट करके और एक शेप देना जिससे ब्रिक्स प्रोड्यूस हुई. ओके. ब्रिक्स को भी वो पहले तो टूल में ही यूज़ करते थे ना, क्योंकि एक वेपन था उनका, अर्ली मैन का. ओके. दे यूज लाइक अ वेपन. आफ्टर देन नाउअडेज वी यूज टू मेक द होम. So, discovery of wheel. Why do they need to make a wheel? What the need of meal? Why they needed to make a wheel? Means, पहले तो इसी से एक क्ले का गोल व्हील बनाया गया था, but it was not appropriate and not useful, wheel of clay. Then what they require? They required some block of wet clay. They use this wet clay in a different way. Wet clay लेकर उसे पका कर एक wheel की shape दे दी गई. Okay. And then they started easy wear. जैसे पहले blub cart वगैरह कुछ भी नहीं होता था, तो धीरे धीरे ये चीज़ें develop होंगी. इन चीज़ों की जैसे जैसे उनको ज़रूरत होती गई, वैसे वैसे वो ये चीज़ें produce करते गए. यहाँ उन्होंने क्या किया, पहले वुडन व्हील नहीं बना था, उन्होंने सबसे पहले क्ले व्हील प्रोड्यूस किया था. राउंड शेप में इन्होंने क्ले व्हील बना दिया था. सी द डायग्राम हेयर गिवन ऑन द पेज नंबर 18 इन योर बुक, है ना. सो अकॉर्डिंग टू दिस डायग्राम इट वॉज मेड ऑफ क्ले, बट आफ्टर वर्ड दे हैव टू नीड पोटर्स. Discovery of wheel, nowadays it was more useful for everyone. That time they used to cart like block cart, है ना, ox cart, etc. किसी के साथ भी उन्होंने इसे रोल करके यूज़ करके देखा, तो किसी भी चीज़ को कैरी करना बहुत ईजी हो गया था. बहुत आसानी से वो हैवी थिंग्स को कैरी करके एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाने लगे थे. उससे पहले ऐसा पॉसिबल नहीं था. सो नाउ व्हाट दे डिड, डिस्कवरी ऑफ व्हील, घूमता हुआ पहिया. आफ्टर देन उन्होंने इन्वेंट किए पॉटर्स व्हील. पॉटर्स व्हील मींस पॉट. पॉट मींस टू से बर्तन, है ना. विच काइंड ऑफ पॉट, क्ले पॉट, मिट्टी से बने हुए बर्तन. दे यूज टू ड्रॉ एंड मेड सम अर्थन पॉट्स. अर्थन पॉट्स, अर्थन पॉट मीन्स टू से. अब अर्थन पॉट्स कौन से होते हैं, अर्थ मीन्स पृथ्वी, और जो पृथ्वी के अंदर बने होते हैं. आपने नहीं देखा, लेकिन आपके जो ग्रैंड मदर फादर हैं, आप उनसे आज पूछना कि क्या आपने कभी अर्थन पॉट देखे हैं. पहले अर्थ के अंदर डक करके, पिट करके, हॉल बना करके उसके अंदर मिट्टी के पॉट बनाए जाते थे. उसमें वाटर स्टोर किया जाता था, उसमें ग्रेन स्टोर किया जाता था टू प्रोटेक्ट फ्रॉम एयर, विंड, स्टॉर्मी विंड, एज वेल एज फ्रॉम द रेन. प्रोटेक्शन फ्रॉम रेन, विंड, एक्सेट्रा. और ख़राब भी नहीं होता है, हवा और रेन के एक्सेट्रा ख़राब भी नहीं होगा. तो वो इसे कहाँ स्टोर करते थे, पॉट्स को, अर्थ के अंदर. आफ्टर देन दे स्टार्टेड मेकिंग अपर मोस्ट. डेवलपमेंट ऑफ व्हील, डिस्कवरी ऑफ व्हील मेक द अर्थन पॉट्स टू स्टोर द फूड. डिफरेंट काइंड ऑफ कुकिंग मटीरियल, ग्रेन्स, राइस, व्हीट, बार्ले, एक्सेट्रा, हर चीज़ उनकी कहाँ स्टोर की जाती थी, इस अर्थन पॉट्स के अंदर, जो उन्होंने पहले छोटे छोटे अपने लेवल तक और उसके बाद में बड़े बनाने पड़े. जैसे जैसे उनकी क्वांटिटी बड़ी होती गई, उन्होंने लार्ज, उनकी जो शेप थी वो लार्ज प्रोड्यूस करनी स्टार्ट कर दी. दे स्टार्टेड टू मेक अ लार्ज अर्थन पॉट्स और आउटर पॉट्स, पॉटर. ओके. सो
they invented a wheel. In this way, cultivation, rearing animals, these were the things they made the Neolithic age so easy in a different way. So we will continue our next topic tomorrow. So as listen and see this video carefully and give the answer as per given worksheet. Okay, I will provide you one map also. Here it is given some